अरे बोटियां है क्या? ओ हम लोग ये ये मछली का क्या नाम है गैस करना आप लोग। वो हाजिर होना तो ये कैसे हम लोग इसी में मछली पकड़ रहे हैं। लोग देख सकते देख छोटा छोटा मछली है, बड़ा नहीं मिल रहा है। आप लोग ने तो ऐसा नहीं देखा होगा कभी, देख लो। ये है त्रिपुरा का सुंदर सा त्रिपुरा है, देख ही सकती है आप लोग कैसा नज़ारा है।